यदि आपका बच्चा रिकरेंट कफ एंड कोल्ड से सफ़र कर रहा है, फिर उसको बार बार सर्दी जुकाम हो जा रहा है, उसकी तबीयत बहुत जल्दी ख़राब हो जा रही है, तो आपके पास कुछ लिमिटेड ऑप्शन है। सबसे पहले क्या करेंगे आप, पहले कुछ होम रेमेडीज़ का यूज़ करेंगे, कुछ दवाइयाँ देंगे, उसे ठीक करने की कोशिश करेंगे, या फिर आप किसी नियर बाई डॉक्टर से मिलेंगे, वो कुछ उसको एलर्जिक दवाइयाँ देंगे, और या फिर कुछ कभी कभी एंटीबायोटिक्स भी यूज़ होती हैं। लेकिन यदि बार बार ये इंसिडेंस हो रहा है तो आप क्या करेंगे? बार बार इंसिडेंस को रोकने के लिए होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत यूज़फुल हैं। ढेर सारे ऐसे पेशेंट और फैमिलीज़ हमारे कंसल्टेशन में रहती हैं जिनको रिकरेंट कफ एंड कोल्ड की परेशानी रहती है और बाकी चीज़ें बार बार होती रहती हैं, और एक पर्टिकुलर टाइम के ट्रीटमेंट के बाद से चीज़ें ठीक की जा सकती हैं और हमेशा के लिए ठीक की जा सकती हैं। बच्चे के बार बार बीमार होने की वजह से उसका फिज़िकल और मेंटल डेवलपमेंट अफेक्टेड होता है। सो दैट्स वाई हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि यदि हम बच्चे की हेल्थ को मेंटेन करना चाहते हैं तो हमें उसे रिकरेंट कफ एंड कोल्ड या फिर वायरल या फिर इन सब चीज़ों से बचाना चाहिए। दिक्कत वायरस में नहीं है, दिक्कत हमारी बॉडी के अंदर है, जो सेंसिटिव है उस एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में हो रहे चेंज के लिए, जिससे हम बार बार बीमार पड़ते हैं। ऐसे ही एक फैमिली हमारे टच में है जिनका अभी मैं वीडियो थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा, जो कि काफ़ी दिनों तक एलर्जिक उनके बच्चे रहे हैं और बहुत लंबा ट्रीटमेंट रहा है। कभी कभी ऐसा भी होता था कि कभी ऐसा एक साल में कोई ऐसा समय नहीं गुजरता था जब वो 1 महीने 2 महीने में अपने बच्चे को एडमिट न करवाते हों या फिर बार बार दौड़ के किसी डॉक्टर के पास न कंसल्ट करते हों। ये सारी इंसिडेंट्स उसके साथ बार बार है, लेकिन सिंस 1 साल से थोड़ा सा ज़्यादा समय हुआ मेरे प्रॉपर ट्रीटमेंट में है वो, और दोनों बच्चे उसके बाद से कभी भी इस तरह बीमार नहीं हुए जिन्हें हॉस्पिटल का मुँह देखना पड़ा हो। और आज की डेट में पूरी ठंडियाँ गुजर गई, सीवियर चेंज ऑफ द वेदर है, टिल नाउ अभी तक उन्हें बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं। अब समय आ गया मेडिसिन को बंद करने का, और जल्दी ही मैं उनकी मेडिसिन बंद करने वाला हूँ। इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि रिकरेंट कफ एंड कोल्ड से बचने का सही तरीका क्या है, आप अपने बच्चे को कैसे सेफ हैंड में रख सकते हैं और इस टेंडेंसी को ख़त्म कर सकते हैं। क्योंकि यदि टेंडेंसी मेंटेन रही तो नो डाउट आगे चल के एलर्जिक राइनाइटिस या अस्थमा में कन्वर्ट हो गई। तो यही समय है जिस समय आप इसे रोक सकते हैं। हमारे वीडियोज़ में बने रहिए। मैं डॉक्टर अतुल कुमार सिंह, निरामय होम्योपैथी के अपने इस चैनल में आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे वीडियोज़ पसंद आ रहे होंगे। यदि आ रहे हैं तो उसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए ताकि फर्दर हेल्थ वीडियोज़ भी आपको मिलते रहें। सबसे पहले तो इन बच्चों की टेस्टिंग मैं दिखाना चाहूँगा जो मेरे प्रॉपर कंसल्टेशन में है, और मैं लोगों को एजुकेट करने की कोशिश करता रहता हूँ कि होम्योपैथिक मेडिसिन एक सेफ़ हैंड की मेडिसिन है, और यदि सही तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाए तो नो डाउट ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। ढेर सारे अननेसेसरी मेडिकेशन से ये बचा सकती हैं, और इतना ही नहीं है, आपको एक हेल्दी कंडीशन में मेंटेन रखने की, और ये जो टेंडेंसी ऑफ द इलनेस है इसको ठीक करने में होम्योपैथिक दवाइयों का कोई जवाब नहीं है। तो सबसे पहले इस वीडियो को देखिए। ठीक है, सर्दी जुकाम वाली बिटिया ठीक, किसको होता था सर्दी जुकाम भाई? और दांत ले कैसे में चुरा? नहीं, ये सब झूठा है। ये सब झूठ है, दांत टूटा है, कोई नहीं ले गया। और पापा को तो पूछो मत कैसे सोते हैं खराटे में। तो सही, ये बच्चे ट्यूबरकुलर म्याद को रिप्रेजेंट करते हैं, और इन बच्चों को रिकरेंट कफ एंड कोल्ड होता था, दैट्स व्हाई बार बार बीमार होते थे। ठीक, अब कितने दिन हो गए दवा खाते हुए होम्योपैथी की? लास्ट ईयर गर्मियों से ही शुरू मान के चलते लगभग 1 साल हो गए। 1 सालों में गर्मियों में बच्चों को एडमिट होने की जरूरत नहीं पड़ी भाई, कहीं कुछ नहीं। ठीक है, और दिल्ली जैसे कड़कड़ाती ठंडी को भी इन्होंने एक्सेप्ट किया और दिक्कत नहीं, क्यों भाई? 2 3 या 4 5। ठीक है, अब देखिए ध्यान से समझिएगा, कौन से बच्चे आंखें बंद करिए किए, डेलिकेट आई लैसेस, और एक जगह चैन से बैठते नहीं है ये। ठीक है, चैन से कोई बैठता है भाई? सबसे बेचैन कौन है, आप या ये? समझना होता है कि यदि ट्यूबरकुलर म्याद के बच्चे हैं तो उनको ठीक करना बहुत आसान होता है। थोड़ा सा डाइट प्रिकॉशन, तो क्रेडिट गोज टू नॉट ओनली द होम्योपैथी, क्रेडिट गोज टू देयर पेरेंट्स आल्सो हु आर टेकिंग अ लॉट ऑफ प्रिकॉशन फॉर देम। ठीक है, और यदि सही तरीके से मैनेज किया जाए तो ज़िंदगी में कभी भी एंटी हिस्टामिनिक दवाइयों की, एस्टेरॉइड की जरूरत नहीं पड़ती। सुई लगा बेटा, समझना ये पड़ता है कि हम एडॉप्ट क्या करना चाहते हैं, हमेशा के लिए ठीक करना चाहते हैं या फिर दवाइयों के साथ। ब्यूटीफुल साइन, सो कीप फेथ ऑन। थैंक यू। और एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा,
एलर्जिक फिनोमेनन जो होती है वो बॉडी की इंटरनल इम्यून रिस्पॉन्सेस की वजह से होती है। यानी कि दिक्कत एनवायरनमेंट में नहीं है। आप ठंडी को, गर्मी को, चेंज ऑफ द वेदर को नहीं रोक सकते हैं। रोक किसे सकते हैं? रोक सकते हैं अपनी बॉडी के इंटरनल इम्यून रिस्पॉन्स को सेटल करके। यानी कि ये जो इतना ओवर सेंसिटिव हो गया है, ये इतना ओवर सेंसिटिव न रहे। बेसिक वजह इसके पीछे क्या हो रही है उसको ध्यान से और गौर से सुनिएगा। हमने अपने बच्चों को ट्रैप कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में, मोबाइल्स में और टीवीज़ में। फ़िज़िकल एक्टिविटी लगभग नील हो चुकी है। स्कूल और कॉलेजेस से वास्तव में स्पोर्ट्स के पीरियड डिलीट हो चुके हैं और बच्चे को खेलने का मौका नहीं दिया जा रहा है। तो इन्वायरमेंट के टच में रह कहाँ रहा है? यदि वो इन्वायरमेंट के टच में नहीं रहेगा तो नो डाउट उसका इन्वायरमेंट से इंटरेक्शन कैसे होगा? आप दूसरे टर्म में समझने की कोशिश करिए। एक स्लम एरिया में रहने वाला बच्चा है जो एक नाली और एक कूड़े वाली जगह पे रहता है, एक फैमिली रह रही है, वो बार बार उस गंदगी के एक्सपोज़र में रहता है और ढेर सारे वो इस तरह के एक्सपोज़र को अपनी लाइफ में बियर करता है। लेकिन इसके बावजूद भी उसके अंदर इम्यूनिटी डेवलप होती है उस गंदे इन्वायरमेंट में सर्वाइव करने के लिए और वो बार बार बीमार नहीं पड़ता है। लेकिन हमने आपने अपने बच्चे को सेंसिटिव बना रखा है। उसकी न्यूट्रिशन भी बहुत पुअर है, माल न्यूट्रिटेड बच्चा है और आपसे कम हाइजीन वो लोग मेंटेन कर रहे हैं। इसके बावजूद भी वो ज़्यादा ठीक कंडीशन में है, लेकिन आपके बच्चे को रिकरेंट कफ एंड कोल्ड हो रहा है। उनके बच्चे को सर्दी जुकाम होता है जो अपने आप ठीक हो जाता है, किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं होती। आपके बच्चे को मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है, स्टेरॉइड्स की ज़रूरत पड़ती है, एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत पड़ती है जो सीवियरली उसकी हेल्थ को अफेक्ट करता है। इतना ही नहीं है, जनरल मेंटल और फिज़िकल हेल्थ को भी वो कॉम्प्रोमाइज़ करता है। अब मुद्दे की बात पे आते हैं, क्या करेंगे आप इन सब चीज़ों से बचने के लिए? दवाइयाँ हमेशा एक लास्ट ऑप्शन होती है। दवाइयों के बारे में मैं बताऊँगा। आप अपने बच्चे को जितना ही एक्टिव बनाएंगे उतना ही आपका बच्चा एनवायरनमेंट के इंटरेक्शन में रहेगा और उतना ही उस चेंज ऑफ द एनवायरनमेंट या फिर जो आप एलर्जेंट कर रहे हैं उसके एक्सपोजर को बियर करने में कैपेबल रहेगा। दूसरा काम क्या कर सकते हैं? न्यूट्रिशन नो डाउट आप प्रॉपर रखते होंगे, लेकिन न्यूट्रिशन में कुछ चीज़ें ऐड कर लीजिए, बहुत अच्छा काम करती हैं। हनी बहुत अच्छा सोर्स है, गर्मियों में कम अमाउंट में दीजिएगा, ठंडियों में थोड़े से ज़्यादा अमाउंट में। रेगुलर इंटेक करवाइए, शुगर नहीं बढ़ेगा बच्चे के टर्म में। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? आप किंगर यूज़ कर सकते हैं बहुत स्मॉल अमाउंट में। और क्या यूज़ करते हैं? टर्मरिक बहुत अच्छा डिसइंफेक्टेंट होता है और यहाँ तक कि इम्यूनिटी को बूस्ट करने में, बहुत मॉड्यूलेट करने में, बूस्ट नहीं करने में, मॉड्यूलेट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो डस्ट, सन एक्सपोजर, वेदर चेंज, बाकी जो भी सो कॉल्ड सिनेरियो या एनवायरमेंटल चेंज हो रहे हैं उन सबको किनारे हटा दीजिए, इंटरनल इम्यूनिटी पे वर्क करिए। होम्योपैथिक दवाइयों की बात करते हैं। होम्योपैथिक दवाइयाँ वन वर्ड में इम्यूनिटी मॉड्यूलेटर की तरह से काम करती हैं। इम्यूनिटी के हाइपर फंक्शन को भी मॉड्यूलेट करती हैं, कंट्रोल करती हैं और हाइपो फंक्शन को भी रेगुलेट करती हैं। तो करती क्या है ये? जब भी आप कोई इंटरनल मेडिसिन देते हैं, खास करके कॉन्स्टिट्यूशनल बेस की दवा। इससे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि जितने बच्चे कफ एंड कोल्ड और रिकरेंट स्नीजिंग और कफिंग से परेशान होते हैं, जिनकी बार बार तबीयत ख़राब होती है, बार बार वायरल उन्हें कैच करता है, या फिर वो ट्यूबरकुलर बैकग्राउंड के होते हैं और या फिर सोरी कॉन्स्टिट्यूशन के होते हैं। ये होम्योपैथी की बातें हैं, वो बाद में कभी बताऊँगा कि ट्यूबरकुलर बैकग्राउंड के बच्चे क्या होते हैं और सोरी कॉन्स्टिट्यूशन के बच्चे क्या होते हैं। तो इन दोनों कॉन्स्टिट्यूशन के बच्चों में सेंसिटिविटी टू द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट ज़्यादा होती है और रिकरेंट कफ एंड कोल्ड का कैच करने का ज़्यादा चांसेस रहते हैं। सो दैट्स वाई यदि आपका बच्चा इस टाइपोलॉजी का है तो उसे इंटरनली स्ट्रॉन्ग बनाइए, फिज़िकल वर्कआउट करवाइए, स्पोर्ट्स के हावर उसे डिसाइड करिए कम से कम आधे से 1 घंटे। बच्चे को पढ़ाकू तोता मत बनाइए। बच्चा जब हेल्दी रहेगा तभी तो पढ़ेगा। स्वस्थ रहेगा इंडिया तो पढ़ेगा इंडिया, बढ़ेगा इंडिया। तो ज़रूरी क्या है? हेल्थ इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी। आप जितना ही बच्चे को टाइम, आप अपने वॉक शुरू करिए, बच्चे को भी ले जाइए मॉर्निंग को। मॉर्निंग में स्कूल का कोई इतना टेंशन नहीं रहता है। यदि आप 4 बजे, 4:30 बजे, 5 बजे उठते हैं, आधे घंटे की वॉक करवाइए उसे। एक दिन में नहीं होगा, लगना पड़ेगा। आप स्कोप कहाँ खोजते हैं? दवाइयों के पीछे। कोई स्कोप नहीं दवाइयों में। दवाइयाँ केवल थोड़ी देर के लिए आपको आराम दे देंगी, लेकिन रिकरेंसी को नहीं रोक पाएंगी। ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम की बात कर रहा हूँ। होम्योपैथी में जब हम टाइपोलॉजी डिसाइड करते हैं बच्चे की, बच्चा किस टाइपोलॉजी का है, किस कॉन्स्टिट्यूशन का है, कौन सी चीज़ें उसे प्रेसिपिटेट कर रही हैं। कहीं वो बच्चा पैदा हुआ तो रिकरेंट निमोनिया के लपेटे में तो नहीं था, कहीं उसको निकलते ही जॉन्डिस या नियोनेटल जॉन्डिस तो नहीं थी, या फिर कौन कौन सी बीमारियां उसे ज़्यादा हुई हैं,
और कौन कौन चीज़ों से, किस एलर्जेंट से वो ज़्यादा प्रोवोक्ड होता है या फिर ज़्यादा सेंसिटिव है। उसे दूध पसंद है कि नहीं पसंद है, उसे खाने में कौन सी चीज़ें ज़्यादा पसंद है, उसका मेंटल स्ट्रक्चर कैसा हो, बहुत चंचल टाइप का तो नहीं है, बहुत सुस्त टाइप का तो नहीं, उसे पसीना बहुत ज़्यादा तो नहीं होता। ये सारी चीज़ों को जब आप एनालाइज करते हैं तब जाके एक कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन तक पहुँचते हैं। बच्चे की इम्यून रिएक्शन का मदर की प्रेगनेंसी से भी कोरिलेशन है। वो भी पूछना पड़ता है कि मदर की गेस्टेशनल हिस्ट्री में कोई इंसिडेंस तो ऐसा नहीं रहा है जिसकी वजह से मदर को बहुत सीवियर कोई सेटबैक रहा हो या मेंटल ट्रॉमा रहा हो, जो भी रहा हो। ये सारी चीज़ें भी दवा की डिसाइड करने में इंपॉर्टेंट रोल है। खैर, दवाइयों की बात करते हैं। यदि आपको कोई भी दवा नहीं समझ में आ रही, मैं हमेशा दवाइयों की लोअर पोटेंसी बताता हूँ, क्योंकि जनरलाइज मेडिसिन देनी होती है। जब भी आपको किसी भी बच्चे के रिगार्डिंग ट्रीटमेंट लेना हो तो नो डाउट अपने नियर बाय किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर को सिलेक्ट करिए, जो 2 वर्ड में दवा नहीं देता, जो पूरी बात सुनता है, आफ्टर देन केस को एनालाइज करके दवा देता हो। वही है जो सही कर पाएगा। ये जो होम्योपैथी में 2 बुक पढ़ने के बाद से जो लोग आ गए हैं, वो होम्योपैथी को बदनाम कर रहे हैं। 2 सिम्टम्स के बिहाफ पे होम्योपैथी में कभी दवा नहीं दी जा सकती है। एक्यूट प्रिस्क्रिप्शन एक अलग चीज़ होती है, लेकिन यदि आप टेंडेंसी ख़त्म करने की बात कर रहे हैं तो इंटरनल मेडिसिन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मुद्दे की बात, आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो बच्चे को आर्सेनिक आयोड दे सकते हैं। आप उसको 2 गोली सुबह दोपहर शाम देंगे, जो भी दिक्कत हो रही है सेटल डाउन हो जाएगी। और इसके अलावा यदि कोई और दवा देना चाहते हैं तो सैंग्यूनेरिया कैन क्यू में हम नहीं रिकमेंड करते हैं, 1x या 2x पोटेंसी में आप ले लीजिएगा, उसकी 20 बूंद सुबह दोपहर शाम दे दीजिएगा। बच्चे की एज यदि 5 साल से ज़्यादा है और यदि 1 साल से 5 साल के बीच में, तो उसको 10 बूंद हनी और वाटर के साथ पिलाते रहिए। इन 2 चीज़ों को अपनाइए, काफ़ी हद तक वो कंट्रोल रहेगा। ध्यान दीजिएगा, सही करने के लिए फिर आपको उस डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेस की दवा देता है। होम्योपैथी में फेथ बनाए रखिए। होम्योपैथी बहुत एक्सीलेंट मेडिकल साइंस है जो विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट आपको इंटरनली ठीक करने में काफ़ी हेल्पफुल है। तो ज़रूरत है एक अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर को नियर बाई खोजने के लिए। फैमिली डॉक्टर का कॉन्सेप्ट चला गया लेकिन फिर दोबारा लौट के आ रहा है। क्यों? क्योंकि वो फैमिली डॉक्टर बचपन से आपको जानता है, समझता है और नो डाउट आपका इलाज अच्छा कर सकता है। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। मैं डॉक्टर अतुल कुमार सिंह, निराम होम्योपैथी से।